गुड मॉर्निंग स्टूडेंट। लास्ट क्लास में हमने साउंड ऑफ डबल ई किए थे, तो आज हम इसका बुक वर्क करेंगे। WRITE राइट, THE द, NAMES नेम्स, OF THE द, FOLLOWING फॉलोइंग, PICTURES पिक्चर्स। राइट द नेम्स ऑफ द फॉलोइंग पिक्चर्स। तो जो ये पिक्चर्स बनी हुई हैं इनके नेम राइट करने हैं। ये देखो, ये किसकी पिक्चर है? ट्री। तो यहाँ ट्री की स्पेलिंग राइट करेंगे, TREE ट्री, TREE ट्री। नेक्स्ट ये क्या है? देखो, टीथ, TEETH टीथ, TEETH टीथ। What is this? Deer, DEER deer, DEER deer. Next, JEEP jeep, JEEP jeep. What is this? SHEEP sheep, SHEEP sheep. ये देखो, ये क्या है बच्चों? स्वीट्स। क्या है ये? स्वीट्स, मिठाई जो आप ईट करते हो ना। तो SWEET स्वीट, SWEET स्वीट। ट्री, टीथ, डियर, जीप, शिप, स्वीट। नेक्स्ट, फिल इन द ब्लैंक्स विद डबल ई। आपको इन सभी फिलअप्स में डबल ई राइट करना है। ये देखो, BEET बीट, KNEE नी, MEET मीट, GREET ग्रीट, DEER डियर, KEEP कीप, TREE ट्री, STREET स्ट्रीट, FEET फीट, HEEL हील, SHEEP शिप, TEETH टीथ। आपको ये बुक पेज नंबर 11 अपनी बुक में राइट करना है एंड रिवाइज करना है। थैंक यू, हैव ए नाइस डे।